देखो इन कुत्तों को भूखा रखा जाता था और इनके खाने को टैंक के नीचे रखा जाता था, जिसे खाने के लिए ये कुत्ते तेजी से दौड़कर टैंक के नीचे चले जाते थे। ये एक प्रकार की ट्रेनिंग थी। जब दुश्मनों ने सेना पर हमला किया तो क्या हुआ, उसे जानने से पहले अगर एक तरफ राक्षस और दूसरी तरफ आपकी माँ हो तो आप किसे पसंद करोगे? माँ को। पसंद करने वाले लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज। दोस्तों, माँ के लिए लाइक सब्सक्राइब करने में एक सेकंड भी नहीं लगेगा। देखो, जब हमला हुआ तो कुत्तों ने दुश्मनों के टैंकों को नहीं देखा और अपने टैंकों की तरफ भाग पड़े, पर समय रहते सेना